आए हुए हैं और ये लाल किला का मेला है गाइस। यहाँ पर ईद में स्पेशल थोड़ी ज़्यादा मेले लगते हैं और भीड़ भाड़ भी ज़्यादा है। तो गाइस ये आपको मैं एक बार और व्यू दिखा दूँ अच्छा। ताड़े तक पहुँचने का आसान सफ़र। ये ट्रेन दिल्ली से मुंबई जा रही है। गाइस ये लोग बचपन में ही पायलट बन गए। ओह माय गॉड, ये खाली है। ओह माय गॉड, टाइटैनिक का ड्राइवर हो। ये क्या, आंटी जी भी घोड़े पे। गाइस ये चल रहे भाई, रास्ते पे दिख गए गाइस। ये बैनर रास्ते पे दिखे।